पीकर ट्रेन चलाते हैं। लोको पायलट 5 साल में 4 गुना ड्राइवर्स अल्कोहल टेस्ट में हो गए फेल। ट्रेन चलाने वाले लोको पायलट यात्रियों की जिंदगी जोखिम में डाल रहे हैं, ये खुलासा एक रिपोर्ट में हुआ है। ट्रेन चलाने वाले लोको पायलट यात्रियों की जिंदगी जोखिम में डाल रहे हैं, यह खुलासा एक रिपोर्ट में हुआ है। आंकड़े बताते हैं कि 5 वर्ष में अल्कोहल टेस्ट के दौरान विफल रहने वाले लोको पायलट की संख्या में करीब 4% की बढ़ोतरी हुई है। लोको पायलट ऑन ड्यूटी के समय नशे में मिले हैं। 2015-16 में भारत के कुल 70 रेलवे डिवीजनों में से 50 डिवीजनों में शराब पीकर ट्रेन चलाने में 50% से अधिक बढ़ोतरी दर्ज की गई है। ट्रेन दुर्घटनाओं के साथ इस मामले को जोड़ने के लिए कोई ठोस सबूत तो नहीं, लेकिन विशेषज्ञों का कहना है कि लोको पायलटों के बीच बढ़ती शराब की स्थिति चिंता का कारण जरूर है। रिपोर्ट के मुताबिक रेलवे हर रोज 15,000 ऑपरेशन चलाती है, लेकिन हर मामले में वो फेल साबित होती है। रेलवे में हर लोको पायलट को अल्कोहल परीक्षण से गुजरना होता है, उसके बाद ही वे हाजिरी लगा पाते हैं। हर कोई लोको पायलट परीक्षण में शामिल होने से इनकार करता है तो उसे सेवा से अलग होना पड़ता है। अधिकांश मामलों में ड्राइवरों को अस्थायी रूप से सेवा से हटाया जाता है। गर्मी से राहत के लिए करते हैं सेवन। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक ट्रेनों में लोको पायलट गर्मी के दिनों में राहत के लिए शराब का सेवन कर लेते हैं। गर्मी के दिनों में इंजन में 50 डिग्री से ऊपर तापमान चला जाता है। रिपोर्ट इस ओर भी इशारा करती है कि ट्रेनों में लोको पायलटों के लिए एसी वाला केबिन नहीं है, जिस वजह से उन्हें मजबूरन शराब का सहारा लेना पड़ता है। रिपोर्ट में खुलासा यह भी हुआ है कि रेलवे लोको पायलटों की कमी से जूझ रही है। अभी रेलवे में 40% पद खाली है। दिल्ली डिवीजन में लोको पायलटों की संख्या 203 है, लेकिन फिर भी 40% पद खाली है।